स्वागत है आप सभी का। जय माता दी बाइक मॉडिफिकेशन में देख सकते हैं सुपर स्प्लेंडर बाइक पेंट होने के लिए आया है। इसका क्वालिटी देख सकते हैं कितना कैसे हो गया है। पूरा टंकी का देख सकते हैं, पूरा ग्राइंडर मार के इसमें लोकल कलर मार दिया गया है। चलिए इसके पूरा खोल के न्यू पेंट करेंगे। मैं आपको चेक कराऊंगा। देख सकते हैं पूरा इसका डल हो गया है पेंट, एकदम इसमें लोकल कलर मार दिया गया है। इसके लिए पूरा टंकी पैनल हर चीज़ जो कलर करना है हमें इसको ऊपर ही हिस्सा कलर करना है, बाकी नीचे हिस्सा नहीं करना है। चलिए इसको खोल लेते हैं। पैनल खोल लेते हैं सबसे पहले। देख सकते हैं इसका ये पैनल। चलिए उस साइड का भी पैनल खोल लेते हैं। चलिए इस साइड का भी पैनल खोल लेते हैं। देख सकते हैं टंकी को पूरा आग लगा दिए हैं इसमें। पूरा इसका जितना ही पेंट होगा जो भी वो पूरा निकल जाएगा इसमें। पेंट रिमूवर के लिए देख सकते हैं अप्लाई कर रहे हैं इसमें। हम इसका यूज करके देखते हैं। देख सकते हैं इसका फाइनली पूरा कलर निकाल दिए हैं पूरा, और इसमें अच्छे से रेतमाल मार का जितना भी कलर था उसको घिसाई कर लिए हैं। और इस ये वाइजर पड़ा है, ये पैनल धो रहे हैं इसको, और ये टेल पैनल है, और ये भी पैनल सभी को अच्छे से क्लीनिंग करके उसके बाद में इसमें कलर करेंगे। देख सकते हैं इसका ये क्वालिटी, पूरा इसका कलर एक भी नहीं बचाए हैं इसका। और जो डेंट था उसको भी निकाल दिए हैं डेंट। अगर डेंट आप भी निकलवाना चाहते हैं तो हमसे संपर्क कर सकते हैं।
देख सकते हैं इसमें पुट्टी कर लिए हैं हम, जहाँ जहाँ डेंट था उसको भरने के लिए। सेम प्रोसेस इस साइड भी किए हैं। सूखने के बाद दिखाऊंगा मैं उसको क्या करना पड़ेगा आप सभी को। उसके लिए ब्लैक कलर बना लिए हैं, देख सकते हैं। ओरिजिनल कलर यूज कर रहे हैं ये कंपनी का। इसको अच्छे से
देख सकते हैं कुछ इस तरह से किए हैं और इसका और लुक आप देख ही लिए हैं। इसका बना के पूरा रेडी कर लिए, उसके बाद हम देख सकते हैं टंकी का लुक है। साइड को भी देख सकते हैं। देख सकते हैं फाइनली इसका कलर कर चुके हैं। इसका कंडीशन देख सकते हैं आप। नाइट है इसलिए थोड़ा चमक कम आ रहा है, बाकी डे में। कैसा लगा बाइक ज़रूर बताएं, लाइक कमेंट शेयर करना ना भूलें और कमेंट करके ज़रूर बताएं कौन सा टॉपिक पे वीडियो चाहिए।